उठो, स्कूल जाओगे? स्कूल नहीं जाना आज? हाँ, क्यों नहीं जाना? क्योंकि मैं ठीक नहीं हूँ। आप ठीक नहीं हो? हाँ, क्या हुआ आपको आज? मुझे कफ हुआ है। कफ हो रहा है? मेरे तमी ठीक नहीं है। टमी ठीक नहीं है? हाँ, अच्छा, 2 चीज़ हो रहा है आपको, टमी ठीक नहीं है, स्टोमक हो रहा है में पेन हो रहा है, और क्या कहते हैं, कफ भी हो रहा है? हाँ, अच्छा, दिखाओ कफ कैसे होता है? कफ कैसे पता चला? ये कफ है? हाँ, और स्टोमक में क्या हो रहा है? मुझे दर्द हुआ है। दर्द हो रहा है? हाँ, क्यों दर्द कैसे हो गए? क्या खाया ऐसा? मुझे खाली पेट से दर्द हुआ। कहाँ पर को? यहाँ। यहाँ पर? हाँ, कैसे हो गया अचानक ये? चलो अब सुई लगाएंगे आपको, फिर सुई लगानी पड़ेगी। नहीं, तो इंजेक्शन लगाना पड़ता है जब दर्द होता है तो। ले जाएं डॉक्टर के पास नहीं, इंजेक्शन लगाने? नहीं, मैं सो जाता हूँ। सोने से कैसे ठीक हो गए?